Hello students, how are you all? I hope you all are well. And firstly, clap for all students, those who are participants in your test. And now, ma'am will announce the name of those students who did very well in the test. Firstly, a grand clap for Anaya Arora and Saksham, because both students got the full marks. And other students also performed very well. I will announce their names also. So clap for Harshpreet, Jannat, Sam and Badal. So please clap for them also. Okay, beta. And now, students, today we'll do the revision of our poem Suffix. And you have to do the revision carefully. So next time, ma'am will announce your name again. Okay, beta. Shall we start our today's class? So every students open page number 55, because we are doing the revision of our poem Suffix, and today we will do the revision of our poem, and in our next class we will do the revision of our notebook work part, and after that ma'am will take your test. Okay, beta. So you have to listen carefully. Still you are facing any doubt or any problem, you can ask from the ma'am again. I hope if you listen that carefully, then there will be no doubt. Okay. Suffix. The mighty suffix, curved mass of stone. Mighty means impressive power. Suffix means an ancient Egyptian stone statue. It has a human head and the body of a lion. बेटा ये एक ऐसा ancient stone का statue है जिसका head तो human का बना हुआ है और उसकी body कैसी बनी हुई है? Lion की. Okay? इसके अंदर impressive power है. Curved mass of stone. जो stone होता है, large piece of rock है, उनको curved करके बनाया गया है. Waiting, watching all alone. ये अकेला क्या करता रहता है? वेट करता है, वॉच करता है. वॉच मतलब किसी को कंटिन्यूसली देखते रहना, ये वॉचिंग करता रहता है. व्हाट डू यू नो, व्हाट हैव यू सीन, तुम क्या जानते हो. व्हाट यू हैव यू सीन, तुमने क्या देखा है. मींस जो हमारा स्पीकर है वो सिफिक से ये पूछता है कि तुम क्या देखते रहते हो, तुमने इतने टाइम में क्या जाना, क्या देखा. ऑफ Pharaohs passing with their queens. Pharaohs means rulers of ancient Egypt. जो ancient Egypt के rulers हैं, जो अपनी queens के साथ यहाँ से गुजरते हैं, क्या आपने उनको देखा? Of caravans with silk and gold. या caravans को जो silk और gold से भरी हुई हैं. Caravans means group of people. लोगों का group with vehicles और animals. जो vehicles और animals के साथ एक साथ travelling करता है. Specially across a desert, specially desert को पार करता हुआ. और क्या लेकर जाते हैं वो? Silk और gold. On route to cities, वो route से किस तरफ जाते हैं? Cities में. Of battle lost, of battle zoon, as time unfolds beneath the sun. कितनी इसमें जो battles हैं, हारी गई, कितनी जीती गई, कौन जीता, कौन हारा. As time unfolds beneath the sun, जैसे कि जो टाइम है वो सूर्य के नीचे दबा हुआ है, वो अनफोल्ड है, यानी कि वो निकला हुआ है, मतलब अनफोल्ड हो गया है. और इस सब को किसने देखा है? सिफिक्स ने देखा है. बेटा आई विल रिपीट अगेन, लिसन केयरफुली. द माइटी सिफिक्स, कर्व्ड मास ऑफ स्टोन, वेटिंग वॉचिंग ऑल अलोन. व्हाट डू यू नो, व्हाट हैव यू सीन. ऑफ फैरोन्स पासिंग विद देयर क्वींस, ऑफ कैरावेंस विद सिल्क एंड गोल्ड. On route to cities, old of battle lost, of battle's wound, as time unfolds beneath the sun. Who curved your face? Who traced your eyes? तुम्हारी face को किसने curved किया? Who traced your eyes? तुम्हारी eyes को किसने traced किया? And set you there against the sky. और तुम वहाँ कैसे set हो? Against the sky. Sky के against means very tall and at a high position, बहुत लंबा और बहुत ऊँची position पे, जैसे कि वो आकाश को ही छू रहा हो.
द माइटी सिफिक्स कर्व्ड मास ऑफ स्टोन वेटिंग वॉचिंग सिट्स अलोन. जो माइटी सिफिक्स है, पावरफुल जो सिफिक्स है, जो रॉक्स को कर्व्ड करके बनाया गया है, वो वेट कर रहा है, वॉच कर रहा है और अकेला बैठा है. गैजिंग इनटू हिस्ट्री, उसने हिस्ट्री को गैजिंग किया है. गैजिंग हिस्ट्री मीन्स द सिफिक्स हैज स्टूड इन इट्स प्लेस फॉर मैनी सेंचुरीज, कि बहुत सेंचुरी से खड़ा है. हैज़ विटनेस मैनी इंपॉर्टेंट इवेंट्स इन हिस्ट्री, और हिस्ट्री के बहुत इवेंट्स जो हैं उसका विटनेस्ड है, मतलब उसका प्रूफ दे रहा है. द पोइट इमेजिन्स, पोइट क्या इमेजिन कर रहा है, दैट इट समटाइम रिमेंबर्स द इवेंट्स ऑफ द पास्ट, किसको पास्ट के कुछ इवेंट्स अभी भी याद हैं. मतलब इसने पूरी हिस्ट्री को अपने अंदर समा रखा है, हिस्ट्री के अंदर जो सब कुछ हुआ है वो सब इसको पता है. होल्डिंग फास्ट टू मिस्ट्री, ये मिस्ट्री को होल्ड किए हुए है, उसे पकड़े हुए है. विद मैजिस्टिक डिग्निटी, अपनी एक पावरफुल डिग्निटी के साथ. साइलेंट थ्रू एटर्निटी, और फिर भी साइलेंट है, कैसे, अ वेरी लॉन्ग पीरियड, बहुत लंबे टाइम तक. विच सीम्स टू बी नेवर एंडिंग, जिसका कि कभी भी अंत नहीं हो सकता. तो हमारा जो स्पीकर है वो क्या कहना चाह रहा है कि सिफिक्स एक पावरफुल इक्विपशन स्टैचू है, जिसने अपने अंदर बहुत कुछ समाया है, जिसने बहुत कुछ देखा है, इसने पूरी हिस्ट्री इसके अंदर है. ओके, सो दिस इज़ द वेरी हिस्टोरिकल इम्पॉर्टेंट प्लेस ऑफ द वर्ल्ड. ओके बेटा, आई होप यू हैव अंडरस्टूड द पोएम एंड यू हैव टू रीड इट अगेन एंड अगेन सो यू कैन अंडरस्टैंड इट वेरी वेल. ओके बेटा, आई होप यू हैव अंडरस्टूड. बाय बाय, हैव अ नाइस डे.